हेलो। आज मैं डॉक्टर हेमंत शर्मा के साथ हूँ। मेरे कुछ क्वेश्चंस हैं जो मैं उनसे पूछने वाला हूँ पूछिए गन्नू, आप क्या पूछना चाहते हैं? कि हमें बार बार सर्दी जुकाम क्यों होता है। और कुछ? हमें बार बार सर्दी जुकाम क्यों होता है, और जब हम दवाइयाँ ले लेते हैं फिर भी ये रहता है, हॉस्पिटल में एडमिट हो जाते हैं फिर भी रहता है, ऐसा क्यों? हाँ, देखो, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। ऐसे में बहुत सारे पेशेंट्स देखता हूँ डेली जो कंप्लेंट करते हैं कि 1 महीने से जुकाम ठीक नहीं हो रहा है। कई बोल रहे हैं 6 महीने से ठीक नहीं हो रहा है, बहुत दवाइयाँ ले ली, गला भी छिल गया है, दर्द हो रहा है, हॉस्पिटल में एडमिट भी होके आ गए। और कुछ लोगों में तो ऐसा होता है कि 2 साल से तकलीफ है, 7 साल के हो गए, तकलीफ रह रही है। तो उसका कारण आज अब मैं आपको समझाता हूं। हम्म। ये होता है इम्यूनिटी के ऊपर डिपेंड करता है। हमारा जो इम्यून सिस्टम है, अगर वो वीक है, कमजोर है, तो आपको रिकरेंट इन्फेक्शन होंगे। या फिर कई बार क्या होता है कि बहुत ज्यादा एंटीबायोटिक लेने से पेशेंट को फंगल इन्फेक्शन हो जाता है। फंगल इन्फेक्शन, ठीक है, तो फंगल इन्फेक्शन तो रूल आउट करते नहीं है, एंटीबायोटिक देते रहते हैं, वो बढ़ता रहता है। या फिर खांसी जुकाम बहुत रहता है तो कुछ लोग स्टीरॉइड्स भी देते हैं, तो स्टीरॉइड में भी फंगल इन्फेक्शन बढ़ने का चांस होता है। ठीक है। और बहुत सारे केसेस में एंटीबायोटिक रेजिस्ट हो जाती है, एंटीबायोटिक काम ही नहीं करती है। ठीक है, एंटीबायोटिक काम करना बंद कर देती है, हम्म। रेजिस्टेंस आ जाता है। तो इसका सॉल्यूशन है। अब हम सोचे कि भाई एंटीबायोटिक से, एंटी फंगल से, एंटी एलर्जिक दवाइयों से ही हम ठीक हो जाएं या स्टेरॉइड से, तो ये पॉसिबल नहीं है। इससे आप क्योर नहीं हो पाओगे। ये किन केसेस के लिए, जो 4-5 दिन की खांसी जुकाम थी वो तो अपने आप ही ठीक हो जाती है। ये उनके लिए है वीडियो जिनको बार बार होता है, साल 2 साल 3 साल 5 साल 10 साल हो गए और वो बहुत तकलीफ में है। या छोटे बच्चे 6 महीने के, 2 महीने के, 3 महीने के, उनको होता रहता है। तो सबसे जो इंपॉर्टेंट होता है, पहले तो हम कॉज को रूल आउट करते हैं, कारण को। जैसे स्पुटम कल्चर कर लेंगे, कोई टीबी वगैरह तो नहीं है। उसके अलावा चेस्ट एक्सरे करके देख लेते हैं, छाती में कोई निमोनिया वगैरह तो नहीं है। या फिर हम पेशेंट को बैक्टीरियल कल्चर कर सकते हैं, ब्लड कल्चर कर सकते हैं, फंगल कल्चर करा सकते हैं, है ना। इतने टेस्ट की भी जरूरत नहीं पड़ेगी। सिंपल सिंपल पेशेंट का हिस्ट्री और नॉर्मल उसको इम्यूनिटी बूस्टर हमें देना होगा जो उसकी इम्यूनिटी पे काम करे। दूसरा, अच्छा डाइट ले पेशेंट। अगर स्मोकर है, कोई सिगरेट बीड़ी दारू वगैरह पीता है, तो वो ठीक नहीं होते हैं, तो उनको वो चीजों से अवॉइड कराना होगा। एक हेल्दी डाइट और वेरी सुपर न्यूट्रिशन, हम हाई यील्ड न्यूट्रिशन पेशेंट को देंगे जो कि इम्यूनिटी पे जाके काम करे। अब कोरोना में क्या हुआ था? यही तो हुआ था। जिनका इम्यून सिस्टम वीक था वो दुनिया छोड़ गए, और जिनका इम्यून सिस्टम मजबूत था उनको, कईयों को तो सिम्टम्स ही नहीं आए, कोरोना होके गया, और कुछ को बहुत सीवियर सिम्टम आए। तो सारा खेल इम्यूनिटी पे डिपेंड करता है। तो इम्यूनिटी पे ही हमें वर्क करना है, और साथ में वो कॉज भी रूल आउट करना है, जैसे टीबी तो नहीं, फंगल इन्फेक्शन तो नहीं, स्टीरॉयड मिसयूज तो नहीं, पेशेंट का डाइट प्रॉपर है या नहीं है, पेशेंट स्मोकिंग तो नहीं करता, गुटखा बीड़ी सिगरेट वगैरह तो नहीं पीता। वो चीजें हमें बतानी है। पेशेंट योगा तो नहीं कर रहा, योगा हो सकता है वो करता नहीं हो, तो उसको योगा एडवाइस करेंगे। हो सकता है वो एक्सरसाइज नहीं करता हो, सुस्त रहता हो, लेजी रहता हो, डल रहता हो, इसलिए ये रिकरेंट यूआरटीआई, अपर रेस्पिरेटरी और लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन होता है। कुछ केसेस में ऑटो इम्यून भी होता है, कुछ में साइनोसाइटिस होता है, वो सारी चीजें हैं। तो ये कॉज रूल आउट करके फिर हम पेशेंट को ट्रीट कर देंगे, केयर कर सकते हैं। जिंदगी भर घोड़े की तरह दौड़ेगा, कोई तकलीफ नहीं होगी। कैसा लगा वीडियो और बहुत अच्छा लगा। इंफॉर्मेशन? हाँ, बहुत अच्छा लगा मुझे। बहुत सारी नॉलेज मिली, और थैंक यू। आप हमारे वीडियोस देखते रहें और बहुत सारी नॉलेज देते रहें। सब्सक्राइब, लाइक, शेयर। बाय। थैंक यू। गुड।